हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द वीडियो। मैंने कह सकते हैं साल भर पहले 2 साल पहले मैंने वीडियो बनाई थी, हाउ टू सॉल्व वाइजर साउंड प्रॉब्लम वेरी इजी वे। तो उस वीडियो के नीचे मुझे कमेंट किया है राखी हार्ने जी ने। वो कहती हैं सेम गाड़ी सेम कलर और सेम प्रॉब्लम वाइजर साउंड। 3 मंथ हुआ गाड़ी ली, स्क्रैच पड़ गए हैं, कोई सोल्यूशन हो तो बताओ सर। सेम कलर है गाड़ी का, ब्लू मेटालिक। ठीक है, आप लोग को मैं आज डिटेल में बताता हूँ कि वाइजर की साउंड प्रॉब्लम को प्रॉपर्ली आप कैसे रिमूव कर सकते हैं। हालांकि उस वीडियो में मैंने आपको प्रॉपर्ली बताया कि आप लोग उस साउंड को कैसे रिमूव कर सकते हैं, लेकिन आज की वीडियो में थोड़ा बारीकी समझेंगे कि आपको एक्चुअली वाइजर में साउंड आती क्यों है। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग थोड़ा सा बेसिक समझिए कि आप लोग की वाइजर में साउंड आती क्यों है, उसके पीछे का कारण क्या है। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप समझिए कि यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल एक ये पैनल है, एक ये प्रॉपर जो ब्लू कलर है, ये एक ये पैनल है, और थर्ड आप लोग का जो है ये लाइट का पैनल है, और फोर्थ जो है इसके अंदर ये वाला जो पैनल है इसको सेट किया गया है, बैठाया गया है। बिकॉज ये प्लास्टिक का फ्रेम है, ये और ये प्लास्टिक का फ्रेम है, ये मेटल का फ्रेम है जो कि बाहर की तरफ है। ठीक है, तो अब हमें समझना ये है कि हमारे वाइजर से साउंड आती क्यों है। साउंड का बेसिकली रीज़न होता है कि अगर ये वाला पार्ट है, ठीक है ना, अगर ये पार्ट एक ही फ्रेम से बनाया गया है, यानी कि अगर मैं किसी चीज़ को दो तरीके से एडजस्ट, दो तरीके से चिपका नहीं रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर ये वाला मैं और ये वाले फ्रेम की बात करूँ तो आप लोग अगर नीचे से देखेंगे तो ये प्रॉपर एक फ्रेम है। ये क्या है, ये एक फ्रेम है, यानी कि ये अलग नहीं है। ठीक है, तो अब ये तो साउंड कर नहीं सकता अनलेस एंड अनटिल मैं इसको दबाऊंगा नहीं, पिचकाऊंगा नहीं, जो भी होगा एक्स वाई जेड रीज़न, तब तक ये साउंड नहीं करेगा। लेकिन अगर मैं इसके साथ कोई दूसरी चीज़ को अटैच कर दूंगा तो ये वाइजर जो है वो साउंड करने लग जाएगा। तो इसका मतलब हमें समझ में आया कि किसी दो चीज़ों की टकराने की वजह से हमें साउंड जो है वो सुनने को मिल रही है। कोई भी सिंगल चीज़ कभी आवाज़ नहीं करती। जैसे आपने सुना होगा कभी भी एक हाथ से ताली नहीं बजती है, वही सेम चीज़ यहाँ पे, वही सेम रूल यहाँ पे फॉलो होता है। दूसरी बात समझते हैं। दूसरी बात क्या होती है कि कभी कभी हमें लगता है कि हमारा वाइजर साउंड कर रहा है, बट ऐसा होता नहीं है। होता बेसिकली क्या है कि आप लोग का ये जो हेडलाइट पैनल है ये साउंड करता है। अब आप बोलेंगे कि ये साउंड कैसे कर सकता है। ये साउंड कर सकता है, पहली चीज़ तो ये एडजस्टेबल होता है, यानी कि कभी किसी को अगर अपने हाइट और अपने लेवल ऑफ कंफर्टेबिलिटी के अनुसार अगर किसी को लाइट एडजस्ट करनी है तो नीचे की तरफ आप लोग को दिया जाता है एक क्या बोलते हैं, एक स्क्रू दिया जाता है। ये जो आप लोग स्क्रू देख रहे हैं ना, ऊपर वाला जो ऊपर की तरफ चढ़ा हुआ स्क्रू है, इसको बेसिकली आप रोटेट और मूव करके इस वाले हेडलाइट को ऊपर और नीचे की तरफ कर सकते हैं। आप लोग बोलेंगे नहीं भाई अभी भी यकीन नहीं हो रहा, तो मैं बोलता हूँ आप लोग को मैं यकीन दिलाता हूँ। अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे तो गाड़ी का जो ये वाला ब्लैक वाला वाइजर का पार्ट है, तो इस वाइजर के नीचे आप लोग को स्पेस कुछ दिख रही है, ये स्पेस आप लोग को दिख रही है। तो बेसिकली कंपनी ये स्पेस क्यों प्रोवाइड की है, तो कंपनी का ये पीछे का मकसद ये था प्रोवाइड करने का कि आप लोग अपने हेडलाइट को प्रॉपरली एडजस्ट कर सके अपने लेवल ऑफ कंफर्टेबिलिटी के अनुसार। तो आप लोगों ने इसको एडजस्ट कर लिया। अब कभी कभी क्या होता है कि हेडलाइट आपकी एक जगह पे इंटैक्ट है, लेकिन साइड के जो पार्ट है इस पर बज रहे हैं, लग रहे हैं, कभी गाड़ी चल रही है तो गाड़ी में वाइब्रेशंस पैदा हो रहे हैं। तो क्या होता है कि इससे साउंड आती है हमें। तो आप लोग को फर्स्ट क्या स्टेप फॉलो करना है, आप लोग अपने लेवल ऑफ कंफर्टेबिलिटी के अनुसार आप लोग फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी हेडलाइट एडजस्ट करवाने के बाद इसके स्क्रू को टाइट कर दें, पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या होती है कि आप लोग को जो ये नीचे वाला बटन है जो सामने की तरफ दिख रहा है, ये जो ऊपर चढ़ा हुआ वाला बटन नहीं, जो ऊपर की तरफ आप लोग दिख रहा है वो नहीं, जो सामने आप लोग को दिख रहा है वो वाले आप लोग को क्या करना है, वो जो स्क्रू है उसे आप लोग को प्रॉपर टाइट करना है। क्या करना है, टाइट करना है। अगर वो स्क्रू फ्री घूम रहा है, यानी कि प्रॉपर मतलब वो टाइट नहीं हो रहा, सिर्फ और सिर्फ फ्री घूम रहा है, तो आप लोग को स्क्रू को चेंज करवाना है। भले ही कुछ भी हो जाए, स्क्रू चेंज करवा लीजिए। ठीक है, थर्ड चीज़, थर्ड क्या होता है, जब मैंने कहा कि आप लोगों से कि दो पार्ट जब टकरा रहे हैं तो आवाज़ क्रिएट हो रही है, वाइजर में साउंड आ रही है। अब उस साउंड को रिमूव करने के लिए, फॉर एग्जांपल ये दो पार्ट है, इसमें टकराने की वजह से साउंड आ रही है, तो अगर इनके बीच में मैंने कुछ चीज़ लगा दी, कुछ मोटा फॉयल लगा दिया, कपड़ा लगा दिया, तो अब ये बजाएंगे तो आवाज़ नहीं आएगी। समझ रहे, आवाज़ नहीं आएगी, और आएगी भी तो आवाज़ चेंज हो जाएगी। तो जितना ज़्यादा गैप बनेगा, जितनी ज़्यादा मोटी लेयर होगी किसी चीज़ की, तो उतना ही आवाज़ कम होगी। ठीक है ना। तो उसी प्रकार क्या होता है कि हमारे गाड़ी पे एकदम मोस्ट ऑफ द केसेस में क्या होता है कि आप लोग का ये जो ये ब्लैक वाला वाइजर है, जो ये ब्लैक पार्ट है, ये आवाज़ करता है। क्या करता है, ये आप लोग का आवाज़ करता है। तो इस आवाज़ से बचने के लिए आप लोग ये वाले स्क्रू और ये वाले स्क्रू को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप लोग का ये वाला वाइजर का जो पार्ट है वो ढीला हो जाएगा, लूज हो जाएगा। लूज होने के बाद आप लोग का वाइजर का पार्ट जो है ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद क्या करना है, आप लोग को यहाँ पे प्रॉपर एक पॉलीथीन को लेके, पॉलीथीन यानी कि आप लोग ऐसा सिंपल पन्नी को मत समझा कीजिए कि मैं सिंपल पन्नी की बात कर रहा हूँ। एक पन्नी होती है जो कि थर्माकोल टाइप होता है, जिसमें रेफ्रिजरेटर्स हो गया, टीवी हो गया, एसी यूनिट हो गया, आपका गीज़र हो गया, ये सारी चीज़ें जो है इसमें रैप होके आती हैं।
तो मैं बेसिकली उस वाली पन्नी की बात कर रहा हूँ। तो उस वाली पन्नी का आप लोग को प्रॉपर 4 फोल्ड करना है, और 4 फोल्ड करने के बाद एक पार्ट यहाँ पे, एक पार्ट यहाँ पे, एक पार्ट यहाँ पे। अब बहुत लोग बोलेंगे भाई मैं पूरी पन्नी बैठा देता हूँ, तो आप लोग पूरी पन्नी बैठा सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन उससे होता क्या है ना कि पन्नी जो है अगर आप लोग कम फोल्ड में बैठाएंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग ध्यान दीजिए कि आप लोगों ने 2 परत करके पन्नी को बिठाया, तो यहाँ से पन्नी बैठ गई, आप लोग की क्या हो गई, पन्नी तो बैठ गई। लेकिन आप लोग जब इसको कसेंगे तो पन्नी पर ज़्यादा गैप नहीं बनेगा, यानी कि इसके और इसके बीच में बहुत कम गैप रहेगा, जिससे क्या होगा कि पन्नी पचक जाएगी, यानी कि पन्नी बहुत ज़्यादा दब जाएगी, जिस वजह से आवाज़ फिर से क्रिएट करने लग जाएगा। लेकिन वहीं अगर आप लोग 3-4 बार फोल्ड करके यहाँ पे, 4 बार फोल्ड करके यहाँ पे, 4 बार फोल्ड करके यहाँ पे लगाएंगे और स्क्रू कसेंगे, तो ये गैप थोड़ा इतना रहेगा जो कि मेंटेन रहेगा गैप, और पन्नी इतनी आसानी से दबेगी नहीं। तो हर चीज़ का अपना अपना एक तरीका होता है। तो आप लोग फर्स्ट ऑफ ऑल ये चीज़ को ज़रूर इंप्लीमेंट कीजिए। कंपनी क्या करती है, हमें डबल साइडेड टेप लगा के देती है, जिससे हमें हेल्प मिलती है कि हमारी गाड़ी के जो वाइज़र की साउंड है वो हमें देखने के लिए ना मिले। कंपनी क्या करती है, कभी कभी जो हमारी गाड़ी पे बजर इंस्टॉल होता है, जब हम लोग अपनी गाड़ी को चलाते हैं, जब हम लोग अपनी गाड़ी को इंडिकेट करते हैं, यानी कि लेफ्ट इंडिकेटर यूज़ करते हैं, राइट इंडिकेटर यूज़ करते हैं, तो हमारी गाड़ी में बजर की साउंड आती है। तो वो जब कंपनी हमें बजर साउंड प्रोवाइड करती है, तो कभी कभी क्या होता है ना, वो बजर डबल साइड टेप से इंटैक्ट ना होकर वो वहाँ से रिट्रैक्ट हो जाता है, यानी कि उतर जाता है, वापस चला जाता है अपनी जगह पे, पोजीशन पे, ठीक है। तो जब वो झूलने लग जाए तो आपस में जब पे गाड़ी चलती है तो वो टकराता है पार्ट से। तो आप लोग को देख लेना कि कोई चीज़ आप लोग की लूज़ लूज़ ना हो, यानी कि झूल ना रही हो। अगर झूल रही होगी, लूज़ होगी कोई चीज़, तो वो दिक्कत करेगी। और आप लोग को क्या करना है, वाइज़र को प्रॉपर्ली देख लेना, कोई नट बोल्ट आप लोग का फ्री नहीं घूमना चाहिए। पार्ट्स देख लेना आप लोग के सारे पार्ट्स इंटैक्ट हो। वाइज़र को मूव करके देख लेना, इसको प्रेस करके देख लेना, इसको दबा के देख लेना कि ये सारी चीज़ें आवाज़ तो नहीं कर रही है। और फिर जब आप लोग को संतुष्टि मिल जाए, जब आप लोगों ने अपनी गाड़ी को प्रॉपर से बनवा लिया, बनवाने के बाद आप लोग अपनी गाड़ी को थोड़ा सा रफ सरफेस पे लेके जाइए, गाड़ी ड्राइव करके देखिए, हार्ड ब्रेकिंग करके देखिए एक बार, अपने अनुसार, अपने कंफर्टेबिलिटी के अनुसार, अपने तथा अनुसार गाड़ी को ड्राइव कीजिएगा। बिकॉज कभी कभी क्या होता है कि हमारा डिसबैलेंस हो जाता है, जिस वजह से प्रॉब्लम हो जाती है। एक डिस्क्लेमर दे रहा हूँ आप लोग को। तो आप लोगों को क्या करना है, बेसिकली फर्स्ट स्टेप, ये दोनों स्क्रू को आप लोग को, जो नीचे आपको मैंने दिखाया, वो दोनों स्क्रू को आप लोग को प्रॉपर टाइट एडजस्ट करने हैं। सेकेंडली आप लोग को यहाँ वाले में कुछ पन्नी फंसा देनी, जिस वजह से आप लोग को हेल्प मिलेगी कि आप लोग का वाइजर आवाज़ नहीं करेगा। थर्डली देख लीजिए कोई पार्ट अगर लूज है तो प्रॉपर उसे फिट कीजिए, क्योंकि क्या होता है ना, कुछ चीज़ें जो है वो झूलती है, जिस वजह से वो आवाज़ करती है। तो आप लोग को प्रॉपर डबल साइड टेप लेकर उसको दोबारा चिपका देना, और उसके ऊपर से डबल साइड टेप लगा, जिससे और वो चीज़ें जो है वो इंटैक्ट हो जाए, ठीक है। तो ये है फुल वीडियो वाइजर साउंड प्रॉब्लम की। इसके बाद भी अगर आप लोग को वाइजर साउंड आ रही तो समझ लीजिए कि आपका कोई ना कोई पार्ट जो है वो ब्रोकन है। थैंक यू सो मच।